ये हमारे पास है ये कैमरी 2022 मॉडल। इसका मसला है गाड़ी मिसिंग करती है, तो अभी इसका चेक करते हैं, मिस फायर चेक करते हैं। ला दियो बंद करो। हैं कर दी। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी क्लियर होगी। ये हमने इसकी कॉइल चेंज की है, इसकी कॉइलों में मसला आ रहा था। अब ये ओके है, अब इसमें कोई मिस फायर नहीं है, गाड़ी ठीक है और गाड़ी का कोई मिस फायर नहीं आ रहा।